Hello guys, welcome to Tech Study Time. My name is Priyanka Verma. I'm going to start with the current affairs of 1st May, 2nd May and 3rd May 2019. Chalte hain previous day ke fast revision pe. Ye hai previous day ke questions. Agar aap in questions ki detailed explanation dekhna chahte hain, to upar diye gaye I button par click kijiye. Aur ye current affairs ki video aane wale government exams ke liye helpful rehne wali hai. Agar koi current affairs se update rehna chahta hai, to wo bhi is video ko zarur dekhe. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। सो चलते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 1, हु बिकम्स फर्स्ट वुमेन जोनल मैनेजर ऑफ LIC? आंसर इज मिनी इप्पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, टू न्यू बर्ड स्पीसीज नेम्ड एज वाकाटोपी व्हाइट आई एंड द वांगी वांगी व्हाइट आई have been found in which country? Answer is Indonesia. Next question, how many medals won by India in Asian Boxing Championship 2019? Answer is 13 medals. Next question, Derek C. Lalchanima, who has been awarded for the Compassionate Kid Award by PETA India, hails from which state? Answer is Mizoram. Next question, when is the World Day for Safety and Health at Work celebrated? Answer is 28 April. Next question, the Max Bappa Health Insurance Company has tied up with bank to launch anytime health machines. Answer is HDFC Bank. Next question, name the winner of the men's single title at the 2019 Badminton Asia Championship. Answer is Kento Momota. Next question, Pangam Kanan, who passed away recently, was a former player of which sports? Answer is football. Next question, who has won the men's single title at the 2019 Kunming Tennis Open? Answer is Jack Clark. Next question, who claimed the London Marathon 2019 title? Answer is Kenyan Eliud Kipchoge. Next question, which country hosted second Belt and Road Forum in Beijing? Answer is China. Next question, who won the Barcelona Open 2019 Championship? Answer is Dominic Thiem. ये थे 30th अप्रैल के questions. अब चलते हैं recent questions पे. Question number 1. When is the International Jazz Day observed? Answer is April 30. International Jazz Day हर साल मनाया जाता है 30th अप्रैल को. And it is celebrated to raise awareness of jazz internationally and to spread the use of it as a tool to bring people together. This day aims to spread the virtues of jazz as a tool for peace, unity, dialogue and enhance cooperation among people. Next question, which country's president bans on face covering in public? Answer is Sri Lanka. Sri Lanka ke president ne public ke andar face covering pe ban kar diya hai. Aur ye kiya tha, abhi jo Sri Lanka mein attack hua tha Easter holiday pe, उसके बाद से श्रीलंका की गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया। एक्चुअली क्या होता था, अगर फेस कवर होता था किसी को पहचान नहीं पाते थे, अब फेस अनकवर होगा तो पर्सन को हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो ये स्टेप लिया है श्रीलंका की गवर्नमेंट ने। अब बात आती है श्रीलंका की। श्रीलंका की कैपिटल है कोलंबो। श्रीलंका की करेंसी है श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर है रानिल विक्रमसिंघे और श्रीलंका के प्रेसिडेंट है मैत्रीपाला सिरिसेना। Next question, who will become the first ever Indian wrestler to fight at iconic Madison Square Garden? Answer is Bajrang Punia. Indian wrestler and Asian championship jinka naam hai Bajrang Punia, wo first Indian wrestler hai jo ki fight karenge New York iconic Madison Square Garden pe. Aur Madison Square Garden wo ek multi-purpose indoor arena hai jo ki hai New York mein. Ab baat aati hai New York ki. न्यूयॉर्क की कैपिटल है एल्बनी और न्यूयॉर्क की करेंसी है यूएस डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द साइक्लोनिक स्टॉर्म हैज रिसेंटली हिट द नॉर्थ इंडियन ओशन कंट्रीज एंड इंडियन स्टेट्स हैविंग कोस्ट लाइंस विद द बे ऑफ बंगाल? आंसर इज साइक्लोन फानी। साइक्लोन फानी नाम का साइक्लोनिक स्टॉर्म जिसने कि अभी रिसेंटली हिट किया है नॉर्थ इंडियन ओशन कंट्रीज और इंडियन स्टेट्स जो कि बे ऑफ बंगाल के कोस्ट लाइंस पे है, तो इस साइक्लोनिक स्टॉर्म का नाम है साइक्लोन फानी और ये देखा गया है बे ऑफ बंगाल पे और ये देखा गया था जापान मीटरोलॉजिकल एजेंसीज के द्वारा
जिसका नाम है हिमावरी 8 सैटेलाइट और यह देखा गया था अप्रैल 30, 2019 को। और फानी के इम्पैक्ट्स हैं डैमेजिंग विंड्स, फ्लडिंग, मडस्लाइड्स, स्टॉर्म सर्ज और रफ सीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्या गनाना से करण इज एन इंडियन प्लेयर ऑफ विच स्पोर्ट्स? आंसर इज टेबल टेनिस। सत्यन गनाना से करण जो कि एक इंडियन प्लेयर है वो है टेबल टेनिस के और इनका इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन के अंदर 24th रैंक है और यानी कि ये टॉप 25 रैंकिंग के अंदर है और ये एक फर्स्ट इंडियन है जिनका रैंक टॉप 25 रैंकिंग के अंदर है और ITTF के फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन और ITTF का हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंट्री वॉज रिकॉर्डेड टू बी द हाइएस्ट स्पेंडर इन मिलिट्री इन ईयर 2018 एज पर सिप्री? आंसर इज यूनाइटेड स्टेट्स। सिप्री की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2018 ईयर में हाइएस्ट स्पेंडर मिलिट्री के अंदर रही है यूनाइटेड स्टेट्स। सो मैक्सिमम मिलिट्री स्पेंडिंग में फर्स्ट नंबर पे रही है यूनाइटेड स्टेट्स, सेकेंड नंबर पे है चाइना और थर्ड नंबर पे है सऊदी अरेबिया। और सिप्री की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पाकिस्तान जो है वो भी टॉप 10 कंट्रीज के अंदर आता है। सिप्री के फुल फॉर्म है स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यांग ट्यूब इज अ म्यूजिक वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च्ड बाय विच कंपनी? आंसर इज भारती एयरटेल। इंडियन टेलीकॉम कंपनी है जिसका नाम है भारती एयरटेल, उसने लॉन्च की है म्यूजिक वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जिसका नाम है व्यांग ट्यूब और करेंटली ये अवेलेबल है एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स के लिए। ये अभी तक सिर्फ 3 लैंग्वेजेस के लिए अवेलेबल है, हिंदी, पंजाबी एंड भोजपुरी और जल्दी ही तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा एंड मराठी में भी अवेलेबल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द एक्सपेक्टेड जीडीपी ग्रोथ ऑफ इंडिया फॉर द ईयर 2019-20 एज पर द लेटेस्ट प्रिडिक्शन बाय इंडिया रेटिंग? आंसर इज 7.3%। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने प्रिडिक्ट किया है जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट प्रिडिक्शन है 2019-20 की वो है 7.3% और लास्ट टाइम ये थी 7.5%। इट इज लेस ड्यू टू बिलो नॉर्मल मॉनसून प्रिडिक्शन एंड लॉस ऑफ मोमेंटम इन इंडस्ट्रियल आउटपुट। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च मार्जिनली लोअर्ड कंट्रीज जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्शन फॉर 2019-20 फिस्कल टू 7.3% mainly due to below normal monsoon prediction and loss of momentum in industrial output. So 2019-20 mein GDP growth hai India ke 7.3%. Next question, who is the author of biography Checkered Brilliance, The Many Lives of V.K. Krishna Menon? Answer is Jairam Ramesh. Jairam Ramesh ne ek biography likhi hai jiska naam hai Checkered Brilliance, The Many Lives of V.K. Krishna Menon. जयराम रमेश जो कि एक फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के और ये एक राइटर भी हैं, इन्होंने ये बायोग्राफी लिखी है जिसका नाम है चैकवर्ड ब्रिलियंस द मैनी लाइव्स ऑफ वीके कृष्णा मेनन। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन इज द इंटरनेशनल वर्कर्स डे ऑब्जर्व्ड? आंसर इज May 1st। इंटरनेशनल वर्कर्स डे हर साल मनाया जाता है 1st May को एंड इट इज सेलिब्रेटेड एनुअली ऑन 1st May टू ऑनर द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ द लेबर और द वर्किंग क्लास पीपल and this day is also known as Workers' Day, Labor's Day and May Day. 2019 mein International Labor Day ki theme rahegi Sustainable Pension for All, the role of social partners. Next question, the Goldman Environmental Prize is given by which country? Answer is United States. Goldman Environmental Prize jo ki diya jata hai United States ke dwara aur ye har saal diya jata hai grassroots environmental activists ko. हर ज्योग्राफिक रीजन्स में से एक को ये प्राइस मिलता है। वर्ल्ड के 6 ज्योग्राफिक रीजन्स जो कि हैं अफ्रीका, एशिया, यूरोप, आइलैंड एंड आइलैंड नेशंस, नॉर्थ अमेरिका एंड साउथ एंड सेंट्रल अमेरिका और ये देती है गोल्डमैन एनवायरमेंटल फाउंडेशन जिसका की हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु विल बी द चेयरमैन ऑफ द कमेटी फॉर्म्ड बाय CPWD टू ब्रिंग आउट द सेफ्टी मैनुअल ऑफ द डिपार्टमेंट? आंसर इज KM सोनी। सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट यानी कि CPWD ने एक 10 मेंबर की कमेटी बनाई है ताकि डिपार्टमेंट के सेफ्टी मैनुअल को लाया जाए। डिपार्टमेंट के सेफ्टी मैनुअल को लाने के लिए 10 मेंबर की कमेटी बनाई है CPWD ने और इस कमेटी के हेड हैं एडिशनल डायरेक्टर जनरल KM सोनी और CPWD का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में।
Next question. The Union Environment Ministry has constituted a committee to implement the National Clean Air Program. Who will head the committee? Answer is Secretary Union Environment Ministry. Union Environment Ministry ne ek committee gathit ki hai National Clean Air Program ko implement karne ke liye. Aur is committee ko chair karega Union Environment Ministry ka secretary. Aur Union Environment Ministry ke secretary is committee ko chair karenge. Aur iska headquarter hoga New Delhi mein. Aur National Clean Air Program ka aim hai 2024 tak 102 cities ke andar 20-30% pollution ko kam karna. Environment, Forest and Climate Change ke Union Minister hain Dr. Harshvardhan. Next question. SEBI has barred NSC from assessing securities market for a period of dash. Answer is 6 months. SEBI ne NSC ko barred kar diya hai security market ko directly or indirectly assess karne se for a period of 6 months. Aur ye start hoga 30th April se. Aur is duran National Stock Exchange अपना कोई नया derivative product launch नहीं कर सकती है। अब बात आती है SEBI के, SEBI का headquarter है मुंबई में और SEBI के chairperson है अजय त्यागी। Next question, the National Clean Air Program of the Union Ministry of Environment aims to reduce the PM level of pollution by 20-30% by which year? Answer is 2024. Union Ministry of Environment का जो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है उसका एम है 20-30% पोल्यूशन को कम करना बाय द ईयर ऑफ 2024 और ये करना है एटलीस्ट 102 सिटीज के अंदर. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच कंट्री टॉप्ड द एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2019 मेडल टैली? आंसर इज ईरान. ईरान ने टॉप किया है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2019 में और ईरान ने 11 गोल्ड मेडल जीते हैं और टोटल गोल्ड मेडल ईरान के पास हैं 17 और इंडिया के पास हैं 16 मेडल्स और इंडिया ने जीते हैं 16 मेडल्स और जिसमें कि 1 गोल्ड मेडल है और इंडिया है 8th रैंक पे. इंडियन रेसलिंग चैंपियनशिप में जो गोल्ड मेडल जीता है वो जीता है बजरंग पुनिया ने और ये एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2019 ये हुई थी चाइना में. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच कंट्री हैज रिसेंटली विथड्रॉन फ्रॉम द यूएन आर्म्स ट्रेड ट्रीटी? आंसर इज यूनाइटेड स्टेट्स. यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने यूएस सिग्नेचर को विथड्रॉ कर लिया है यूएन आर्म्स ट्रेड ट्रीटी से. सो इन रिस्पांस टू कंसर्न फ्रॉम गन राइट्स एक्टिविस्ट दैट इट कुड इंपिंच ऑन अमेरिकन्स राइट टू बियर आर्म्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, विप्रो कस्टमर केयर अनाउंस्ड दैट इट इज एक्वायरिंग पर्सनल केयर कंपनी डैश व्हिच इज बेस्ड इन द फिलीपींस. आंसर इज स्प्लैश. विप्रो कस्टमर केयर ने पर्सनल केयर कंपनी जिसका नाम है स्प्लैश जो कि बेस्ड है फिलीपींस में तो वो एक्वायर की है विप्रो कस्टमर केयर ने. अब बात आती है फिलीपींस की. फिलीपींस की कैपिटल है मैनीला. फिलीपींस की करेंसी है फिलीपीन पीसो. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु नेम्ड प्रोफेशनल फुटबॉलर्स एसोसिएशन प्लेयर्स प्लेयर ऑफ द ईयर फॉर 2018-19 सेशन? आंसर इज वर्जिल वन डिच. वर्जिल वन डिच को प्रोफेशनल फुटबॉलर्स एसोसिएशन ने नाम दिया है एज अ प्लेयर ऑफ द ईयर 2018-19 सेशन का. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज अपॉइंटेड एज अ ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी इन ऑफिस ऑफ लोकपाल? आंसर इज दिलीप कुमार. दिलीप कुमार जो कि एक सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं उनको अपॉइंट किया है एज अ ओएसडी इन लोकपाल ऑफिस और दिलीप कुमार 1995 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं पंजाब कैडर के अंदर और ये एट प्रेजेंट ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन में और इनको अपॉइंट किया गया है 6 मंथ्स के पीरियड के लिए और लोकपाल के चेयरपर्सन का नाम है जस्टिस पिनाके चंद्र घोष. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद अपॉइंटेड होम एज द चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका हाई कोर्ट? आंसर इज अभय श्रीनिवास ओका. हमारे इंडिया के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने अपॉइंट किया है कर्नाटका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को जिनका नाम है अभय श्रीनिवास ओका और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं जस्टिस पी आर रामचंद्र मेनन और इससे पहले पी आर रामचंद्रन ये थे केरला हाई कोर्ट के जज. सो अभय श्रीनिवास ओका को अपॉइंट किया है एज अ चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका हाई कोर्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द इंक्रीज्ड परसेंटेज रेट ऑफ सोशल मीडिया फ्रॉड इन 2018? आंसर इज 43. 2018 में सोशल मीडिया फ्रॉड जो कि बढ़ चुका है 43% तक. So cyber criminals are increasingly relying on Facebook, Instagram, WhatsApp
and other legitimate social media and messaging platforms to sell stolen identities, credit card numbers and other ill-gotten gains. और ये रिपोर्ट रिलीज की है RSA सिक्योरिटी ने और इस रिपोर्ट का नाम है करंट स्टेट ऑफ साइबर क्राइम 2019. सो सोशल मीडिया फ्रॉड अब तक की जो बढ़ चुका है 43%. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज द ऑथर ऑफ पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ द कोलिशन हैंडबुक. आंसर इज साबा नकवी. पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ द कोलिशन हैंडबुक इसके ऑथर हैं साबा नकवी एंड दिस बुक ऑल्सो मेक अ स्टडी ऑफ कांग्रेस ट्राइस्ट विद डायनेस्टी विथ प्रियंका गांधी वाड्रा. तो इस बुक के ऑथर हैं साबा नकवी और साबा नकवी एक जर्नलिस्ट हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज इंट्रोड्यूस्ड अ पेंशन स्कीम फॉर इट्स करंट एज वेल एज फॉर्मर एम्प्लॉयज. आंसर इज सेल और सेल के फुल फॉर्म है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड और सेल का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और सेल ने इंट्रोड्यूस किया पेंशन स्कीम अपने करंट और फॉर्मर एम्प्लॉयज के लिए. अंडर दिस स्कीम ऑल एग्जीक्यूटिव एम्प्लॉयज who were on rolls of the company on or after January 1, 2007 as well as non-executive employees on roll on or after January 1, 2012 shall be covered in the scheme. और ये स्कीम कवर करेगी 55,000 से ज्यादा एक्स एम्प्लॉयज को भी. सो सेल एक महारत्न कंपनी है. सेल की फुल फॉर्म है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड और सेल का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द इंडियन फुटबॉल प्लेयर हु हैज रिकमेंडेड फॉर द 2019 अर्जुन अवार्ड. आंसर इज गुरप्रीत सिंह संधू एंड जे जे लाल पकुला. सो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने रिकमेंड किए हैं इन दोनों के नाम फॉर प्रेस्टिजियस अर्जुन अवार्ड 2019 के लिए. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज लॉन्च्ड अ रेकरिंग पेमेंट सर्विस फॉर मर्चेंट. आंसर इज पेटीएम. पेटीएम ने लॉन्च की है रेकरिंग पेमेंट सर्विस अपने मर्चेंट्स के लिए जो कि वर्क करते हैं डिजिटल सब्सक्रिप्शन मॉडल पे. रेकरिंग पेमेंट एक ऑटोमेटिक पेमेंट सिस्टम होता है जिससे कि मर्चेंट्स जो है वो स्पेसिफाइड सर्विस के लिए ऑटोमेटिकली चार्ज करते हैं अपने कस्टमर से और वो करते हैं प्री अरेंज शेड्यूल पे. सो पेटीएम ने लॉन्च किया है रेकरिंग पेमेंट सर्विस फॉर मर्चेंट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज द हेड ऑफ द कमेटी टू रिव्यू द इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क फॉर द RBI. आंसर इज बिमल जलन. हमारे पहले गवर्नर, हमारे फॉर्मर RBI गवर्नर जिनका नाम है बिमल जलन, उन्होंने एक कमेटी बनाई थी, 6 मेंबर के एक्सपर्ट कमेटी RBI के इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क को रिव्यू करने के लिए और ये अभी रिसेंटली न्यूज में है बिकॉज जलन पैनल को अभी रिपोर्ट सबमिट करनी थी बाय जून 2019 को. सो RBI के इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क की कमेटी के हेड है बिमल जलन. नेक्स्ट क्वेश्चन, IIT मद्रास टीम डेवलपर्स Easy OCR system for reading documents in Bharati script containing with how many Indian languages? Answer is 9 Indian languages. IIT Madras ki research team ne use kiya multilingual OCR yani ki optical character recognition scheme to develop a method for reading documents in Bharati languages. Aur IIT Madras ki team ne TCS Mumbai ke sath collaboration karke एक फिंगर स्पेलिंग मेथड भी डेवलप किया है जो कि यूज किया जाएगा बाय हियरिंग इम्पेयर्ड पर्संस टू जनरेट साइन लैंग्वेज. और ये 9 इंडियन लैंग्वेजेस हैं देवनागरी, बंगाली, गुरुमुखी, गुजराती, उड़िया, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम एंड तमिल. सो यस्टरडेज क्वेश्चन यानी कि हमने 30 तारीख की वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा था, हु विंस एशियन स्नूकर 2 टाइटल. आंसर था इसका पंकज अडवाणी. हमारा आज का क्वेश्चन है, द न्यू रुपीज 20 डिनोमिनेशन बैंक नोट हैज अ मोटिव ऑफ डैश ऑन द रिवर्स डिपिक्टिंग द कंट्रीज कल्चरल हेरिटेज. ऑप्शन ए इज इलोरा केव्स, ऑप्शन बी इज अजंता केव्स, ऑप्शन सी इज आगरा फोर्ट, ऑप्शन डी इज फतेहपुर सिकरी. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग मी. प्लीज लाइक, कमेंट एंड शेयर. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड प्लीज प्रेस द बेल आइकन.